यहाँ पे मैंने काढ़ा बनाने के तुलसी पत्ते, गोल मरीच, लौंग, अदरक ले लिया। सबको हम कूट लेते हैं। ये आप खलवट्टी में कूट ले या बेलन को से चूर ले। मेरे पास खलवट्टी नहीं है तो मैं बेलन से ही चूर लेती हूँ। काढ़ा बनाने के लिए 2 कप पानी डालते हैं। अकेले पीना हो तो या 2 आदमी पीना है तो 2 कप डालिए, जल के थोड़ा सा होगा। अब मैंने पानी चढ़ा दिए, थोड़ा पानी देखिए गुनगुना हो गया है। अब इसमें हम डालते हैं अदरक जो कूट के रखे थे, सबको डाल देते। थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक। इसको हम पका लेंगे अच्छे से। 5 से 10 मिनट तक पकने देंगे। 5 मिनट तो ज़रूर। काढ़ा मेरा अच्छे से पक चुका है, इसे हम छान लेते हैं। छानने के बाद इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे। घी डालने से भी अच्छा रहता है काढ़ा में डालने से। काढ़ा बनकर मेरा रेडी है और गरम गरम पीने से बहुत फ़ायदेमंद होगा। आप लोग भी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज का मेरा काढ़ा का रेसिपी आप लोग का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।